काश आपण को जेमिति भी हेउथाउ ताहा तुरंत बंद हो जिवो। आज मु आपण को दुईटी उपचार बनेबा सिखेबी जहाँ बहु पुरातन कालरू थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई प्रयोग होई आसुची। जेउमानक छाती रे कफ जमा हो रही सेमानक पई मध्य यह बहुत लाभकारी अटे। यहाकू पिलाठू बुढ़ा समस्ते सेवन करि परिबे। केवल यहाकू किपरि सेवन करबा को हेबो ताहा आपण को ठीक से जानिबा को हेबो। सेति पई वीडियोटी को संपूर्ण देखंतु। यह थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई एक रामबाण घरोई उपचार अटे। तबे समय विलंब न करि आसंतु जानिबा आपण यहाकू केमिति बनेबे एवं एहर सेवन किपरि करिबे। किंतु ताहा पूर्व मु आपण मानक कहि रखिबे जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब कर नांती तबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखे थिबा नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाते क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबे तार नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहु किछि सिखणिया जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। प्रथम रेमेडी को बनेया पई आपण को आवश्यक पिपली जहा को इंग्रजी रे लॉन्ग पेपर कहा जाय था। यह आपण को कोनोसी भी तेजराती किंबा पुटुली बनिया दुकान रु बहुत सहज रे मिल जिवो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे लिंक दे रखिछि आपण एहाको ऑनलाइन नु मध्ये किनि परिबे। शीत दिने जदि एहर सेवन करा जाय तेबे एहा हम शरीर पई बहुत अधिक लाभदायक होइता है। भयंकर रो भयंकर काश को एहा बंद करि दिए। आयुर्वेद रे पिपली रो बहुत अधिक महत्व अछि कारण एहा विभिन्न प्रकार मेडिसिनल प्रॉपर्टीज रे भरपूर अटे। केवल एहाको सेवन करिबार ठीक उपाय जानिबा आवश्यक। आज मु आपन को दुईटी उपाय रे एहार सेवन करिबा सिखाइबी। प्रथमे आपण एक चमच पिपली नियंतु एवं ताहाकु तावारे पकई एहाकु भलो भाबे सेकी दियंतु। फल जेबे भी आपण को एहार आवश्यकता पड़िबो तेबे तुरंत आपण एहार सेवन करि परिबे। धीमा आंचरे आपण एहाकु सेकंतु। एहा तुरंत सेकी हो जाए। बेसी समय एहाकु सेकिबार आवश्यकता नहीं नहले एहा जळि जिवो। 2 मिनिट केवल आपण एहाकु गरम तावारे पकई सेकी दियंतु। कंचा पिपली बहुत अधिक सॉफ्ट होता है हेले सेकिबा परे एहार गुंडे बनेबा बहुत सहज होई जाय एवं एहाको अल्प सेकी देले एहा आपनको थंडा काश पय आहुर अधिक चमत्कारी होई जाय। सेथि पय आपण एहाको कंचा सेवन न करी एहाको हल्का सेकी एहार सेवन करंतु। एहाको सेकी देले आपण हाथ रे मध्ये एहार गुंड करि परिबे। 1 चमच सेकी की रखि दियंतु एहा आपनकर बहुत दिन पर्यंत चली जिवो। एबे जानिबा आपण एहाको केमिति बनेबे। सेकी करी रखिथिबा पिपली रु आपण एमिति दुईटी छोट साइज रो पिपली नियंतु। जदि बड़ पिपली नेउछंती तेबे केवल गोटिए नियंतु। गोटिए दिन रे आपनको केवल एतिकी पिपली रो सेवन करिबा को हेबो। अधिक सेवन करंतु नाही कारण एहार प्रकृति गरम होइथाय। एबे आपण एहाको हाथ रे ही गुंड करि दियंतु। जदि हाथ रे गुंड हेउ नाही तेबे आपण एहाको बाटी एहार गुंड बनै परिबे। एबे आपनको द्वितीय सामग्री एथि पय आवश्यक ताहाटे अदा। केवल 1 इंच लंबर अदा आपनको एथि पय आवश्यकता पड़िबो। हमको अदा रसर आवश्यकता पड़िबो। छोट खंड अदारू आपण रस काढ़ी परिबे नाही। सेथि पय गोटे बड़ खंड अदारू आपण रस काढ़ी एहाको रखि दियंतु। एहार रस काढ़ी आपण स्टोर करी यूज करि परिबे। आपण खंडे अदा नियंतु एवं ताहाको ग्रेटर सहायता रे एहिपरि ग्रेट करि दियंतु। गोटे सफा सुतरा कपड़ा नियंतु एवं ताहा उपरे आपण अदा को ग्रेट करंतु। एबे आपण एहाको चिपुडी एथुरु संपूर्ण रस बाहर करि नियंतु। बंची जाइथिबा अदा को आपण चा बनेबारे व्यवहार करि परिबे। थरक पई हमको केवल 1 चमच रसर आवश्यकता पड़िबो। केवल गोटे चमच रस काढ़िया पई आपनको बहुत अधिक परिश्रम करबा को पड़िबो। सेति पई आपण 2 रु 3 दिन पर्यंत अदा रस को बनै रखि दियंतु जेमिति हमें पिपली को सेकी रखि देले। एबे दुईटी सामग्री हमको मिली गला। एबे आपनको एथि पई तृतीय सामग्री रा आवश्यकता पड़िबो ताहाटे महू। महू निहाती आवश्यक। 1 चमच महू आपण एही पिपली चूर्ण रे मिसांतु। एबे आपण एथिरे 1 चमच अदा रस मिसांतु। एही जो रेमेडी आमे बनाउ अच्छे सकाळ संध्या सेवन करिया पई आपण एहाकू थरे बनै रखि परिबे। आपण एहाकू 3 थर मध्ये सेवन करि परिबे सकाळू 2 पहरे एवं राति। सेथि पई आपण एथिरे महू एवं अदा रस टिके अधिका मिसै दियंतु। एहाकू आपण एबे भलो भाबे मिसै दियंतु एवं तापरे आपण एहाकू 1 चमच दिनकू 3 थर सेवन करि परिबे। 3 वर्ष ऊपर पिला मानकू आपण आधा चमच एहाकू देई परिबे। जेबे भी आपनको बहुत अधिक काश हेउछि तेबे आपण एहार 1 चमच सेवन करि नियंतु। एहा सहित जदि आपनको गळा रे स्वेलिंग अछि बा गळा फुलिछि तेबे आपण निहाती लूण पानी गार्गलिंग करंतु। दिनकू जेते थर पारिबे सेते थर गार्गलिंग करंतु। देखिबे आपनको बहुत आराम मिलिबो। भाइरल संक्रमण कारणरो आजिकाली काश हेउछि। जेते भी मेडिसिन रो सेवन करंतु ताहा एते शीघ्र छाडी न थाए। सेथि पई एहार सेवन करिबा सह लूण पानी गार्गलिंग बेस्ट अटे आपनको थंडा काश भलो करिबा पई। एबे जानिबा द्वितीय उपचारटी विषय। जदि आपनको बहुत अधिक काश हेउछि एवं जदि आपनको छाती रे कफ जमी अछि तेबे ताहा पई पिपली बहुत अधिक चमत्कारी अटे। सेथि पई आपण सेकी रखिथिबा दुईटी पिपली नियंतु।
एवं ताहार गुंड बनी दियंतु। हाथ में हेउ किंबा बाटी करी आपण यार गुंड बनी दियंतु। दुईटी पिपली आपण एथिपाई व्यवहार करंतु, ताठू अधिक करंतु नाही। एबे आपण गोटे पात्र रे कम रु कम 200 ml पानी नियंतु। एहा आपण को मात्र 1 कप बनेबा को हेबो, माने 2 कप पानी आपण एथिपाई नियंतु। एबे गुंड करी रखिथिबा पिपली को एथिरे पकई दियंतु। एहा को आपण 5 मिनिट पर्यंत बॉयल करंतु बा फुटांतु। एहा ताहार क्वांटिटी रु अधा हेबा पर्यंत आपण एहा को फुटांतु। 2 कप पानी नेथिले 1 कप पानी हेबा पर्यंत आपण एहा को फुटांतु। आउ एथिरे किछि भी मिसांतु नाही, केवल पिपली गुंड पकई आपण एहा को 5 मिनिट पर्यंत फुटांतु। तापर आपण एहा को गरम गरम छाणी नियंतु। छाणी की ही आपण एहार सेवन करंतु। एबे आपणकर एही रेमेडी बनी प्रस्तुत। भयंकर रु भयंकर बसी जाइथिबा कफ को काढिया पई एहा एक रामबाण घरोई उपचार अटे। चेष्टा करंतु आपण एहा को एमिति ही पीबाकू। जदि एमिति फिका भल न लागे तेबे आपण एथिरे 1 चमच महू मिसाई एहार सेवन करि परिबे। हेले गरम गरम पीबे जदि एहा भल काम देबो। महू मिसई पीबे जदि आपण को एहा अल्प उषुम हेला परे जाई पीबा को पड़िबो। सेथिपाई आपण एहा को विदाउट महू गरम गरम ही पियंतु, बेस्ट रिजल्ट मिलिबो। चा पीला भली धीरे धीरे आपण एहा को पियंतु, देखिबे आपण को छाती रे जमा समस्त कफ तरली लाटिन बाटे बाहरी जिवो। आज मु आपण को दुईटी घरोई उपचार बनेबा सिखेली। दुईटी जाक उपाय आपण को थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। केवल 3 दिन आपण एहार सेवन करी देखंतु, आपण को थंडा काश एवं कफ भली समस्या संपूर्ण भल होई जिवो। तेबे आशा करछि आजिर एही सुंदर भिडियोटी आपण को निहाती भल लागिथिबो। जदि आजिर एही भिडियोटी आपण को टिके भल लागिथाय तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार भिडियो देखिया पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।